कर आगे साथ कपड़े डाले तो क्या आएगा करी अभी मैं कौन सा भी कैड के एक लाइन बोलती हूँ, मेरा पूरा स्टॉप होने के बाद वो कौन सा करके जो बोलता है उसको प्राइज मिलेगा। फर्स्ट सुनो, मैडम को पैसे से प्यार नहीं है। मैडम को पैसे से प्यार नहीं है। बैंक का है। कौन सा बैंक? सीबीएसई बैंक। SBI। कौन बोलता है उसको प्राइज मिलेगा। फिर से मैं बोलती हूँ, देखो, मैडम को पैसे से प्यार नहीं है। बीओबी। HDFC। उसमें है क्लारा अडवाणी। ICI। नहीं, टीचर्स नहीं है। सुनो, AU स्मॉल फाइनेंशियल बैंक। सेकेंड वन सुनो, सेकेंड वन पता नहीं इतना लंबी से मेट्रो लाइट कैसी बनी। अरे ऐसा बीच बीच डायलॉग नहीं करे तो कैसे बोलेंगे। पता नहीं ये लंबी सी मेट्रो लाइट कैसी बनी है, बच्चों को पापा से छलांग मारने के लिए। वेरी गुड। अल्ट्रा सीमेंट रहने दो, आओ एक ले अल्ट्रा सीमेंट। एक ना कॉम्प्रोमाइज क्यों? टाटा टी अग्नि। पीडियाश्योर। टी की ऐड है। हाँ? टी की ऐड है। टाटा चाय की ऐड है। मैडम इतना कॉम्प्रोमाइज क्यों? दूसरे कौन से रहते हैं? हॉर्लिक्स। जैसे दूध का ब्रांड है क्या कोई? नहीं। कौन बोलता है? फिर से मैं रिपीट करती हूँ, मैडम इतना कॉम्प्रोमाइज क्यों? मैडम इतना कॉम्प्रोमाइज क्यों? तो बोले अभी देखिए। बोलो। हाँ? अरे ये एरियल। अरे वो पहले इस्तेमाल कर वो दूसरा। चलो कौन बोलता है? आता है क्या? बोल दो मैगी। मैडम को क्यों? सरफर एक्स। LIC। अरे टी की ऐड है।
वही तो चाहिए अभी 2 मिनट पहले देख के आया टाटा था। टी एडमिनिस्टर तू सब 2 रेड मिनट लेवल टाटा नमक। इंडिया गेट बासमती। अच्छा नेक्स्ट नेक्स्ट बिरयानी। अभी मैं एक आधा लाइन गाना गाती हूँ, तुमको कंटिन्यू करने का, जो फर्स्ट कंटिन्यू करते हैं उसको मैं एक आधा ही लाइन बोलती हूँ। तुम हुस्न परी, तुम जाने इसको दो पूरा बोलो। सौंदर्य सामुद्र निर्मा। कम यार कम, तुझे तो तुझे खड़े हो जाओ, उसको दे। थैंक यू वेरी मच। वेरी गुड क्लास ने बेटा। अभी भी इतना ही गाती हूँ, आगे तो तुमको गाने का है। तुम इधर एक कुर्सी इधर लाओ। चलो सुनो, अभी भी वैसे ही सारी चे सारी चे डैश। इसमें भी क्लैरा अद्वानी। सारी चे फॅशनची लग्नाचं शादी लौटतो कौन बोलता है? प्रिया गोल्ड मारी रे। चलो पहले काय आहे? नहीं आया, चलो नेक्स्ट। मोबाईलवर नाही बघितला सुनो ये किसको आता है देखती हूँ। चल रही आई बल ये बल्ला उठा वो बल्ला उठा, इधर से दौड़ उधर से दौड़। IPL इस पे अंबानी आती है। मुंबई इंडियन्स का आहे, मुंबई इंडियन्स का हाँ आहे, इसको दो मुंबई इंडियन्स का आहे। वेरी गुड। ओके हाँ नेक्स्ट। IPL ची जाहिरात आहे अभी देखो, लोन के लिए कागज पत्र नहीं तो क्या हुआ? ये अभी सुना था। अभी मैंने सुना ब्लू कलर का है, उसका ब्लू कलर का है, नाम नहीं याद है। बताओ बोल दे। लोन के लिए कागज पत्र नहीं तो क्या हुआ? पिरामिड फायनान्स वेरी अभी चल। जितना बड़ा गोल उतना ही बड़ा अमाउंट, उतना ही ज्यादा टाइम। कॉम्प्लेन ऑनलाइन वाला है वो स्कूल वाला। कल्याण ज्वेलर्सची जाहिरात आहे नाही बरोबर सुना। मालावारी भारत मॅट्रिमोनी मालावारी भारत जितना मॅट्रिमोनी बड़ा गोल उतना ही बड़ा अमाउंट, उतना ही ज्यादा टाइम। भारत वो मॅट्रिमोनी 2 हाथी वाला कुछ तो था वो एमसी क्या नाम था? बताओ LIC LIC गोल्ड लोन क्या है LIC? जीवन विमा हाँ? जीवन विमा टाटा रिलायन्स कौन बोलता है? मितुड़ के चाहता है कौन बोलता है? अथर्वा मंगले कौन बोलता है? हाँ IIFL नहीं मुथूट फायनान्स हाँ नहीं अरे इसमें वो है नहीं आता। अंबानी है उसमें एक्टर है यार। म्यूचुअल फंड। हर फ्यूचर की शुरुआत किधर न किधर होती है। अंबुजा सिंह अल्ट्राटेक कौन बोलता है? अल्ट्राटेक अरे डॉक्टर का है कुछ समझ। जियो बीपी। जियो जियो क्या है? नेक्स्ट। अंबानी का है। पहले तो उधर थी, आज इधर है, कल किधर अभी देखो, अभी ऐड पूरा हुआ और अभी उसने बोला था नया नया पिक्चर का गाना डालने का करके, अभी कितना बहुत है, पुराना नहीं डालने का।
अभी मैं अंतरा गाती हूँ, आपको स्टार्टिंग डालने का। अभी 3-4 लड़कियों ने रिक्वेस्ट किया था नया नया गाना डालने का। ओके चलो, अभी मैं अंतरा गाती हूँ और मैं जब स्टॉप करती हूँ स्टार्टिंग का गाने का। हाँ। नहीं वो सब नहीं बोला है, इन लोगों ने नया बोलता है, देखेंगे सुन के लो। प्यारे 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 तारे बिना मोहे चैन न आए, हो तारे बिना मोहे चैन न आए। बोला था बोलो ये भाई कौन बोलता है? मला येते बोला आता पिक्चरचं नाव काय सांगायचं तुम्हाला? तू नवीन गाणी पाहिजे होती, नवीन गाणी आले आता सांगा. चलो बताओ, नया नया गाना डालो, पुराना मत डालो। बोलो अभी, बोलो कौन बोलता है? आरुष नहीं ना आता अगर वो सिंगर चांगले प्यारे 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 तारे बिना चैन न आए, हो। कौन बोलता है? किसको आता है? नहीं आता मोरे प्यारे भाई हाँ, कौन बोलता है? आप ही बोल दो। बोल काय पण बोल मेरे को नहीं किसको आता आता है? किसी को नहीं आता, नहीं आता आप ही बोल दो। उसका स्टार्टिंग में समय से तुम भी गाओ। नैनों ने तारी कैसे जादू किया रे, लगे नहीं मला जिया रे, ओ लगे नहीं मला जिया रे। अभी मैं अंतरा गाती हूँ, तुम लोगों को मैं मुखड़ा गाती हूँ, तुम लोगों को अंतरा गाने का है। सुनो, बहुत प्रैक्टिस बाकी है। तो क्या आंखों की गुस्ताखियां माफ को। अंतरा आता पुढचा बोल स्टार्टिंग तर सांगितलं नाही येतो एंडिंग तुमचं बोला ना. ए त्याचा बोला लवकर. बोल बोल। हाँ तुम्हें देखता है जो सुनो, बात अच्छे करके गाओ। हाँ हर दिन तुम्हें देखता है जो बात दिल कहना चाहे, तुमसे वो कहना है हाथों की गुस्ताखियां माफ को। देखती है वो जो बात कहना चाहे, तुमसे भी वो कहती है। आंखों की गुस्ताखियां। मी एवढं पण नाही. 80च्या दशकातलं नाही ना, 90च्या दशकात आहे ना. नेक्स्ट राइटर्स एक भी नहीं गए चुना गाने गाना तो कम से कम टीचर्स। नेक्स्ट अभी सुनो, अभी मैं अंतरा गाती हूँ, तुम लोगों को स्टार्टिंग गाने का है। सुनो, न जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी। स्टार्टिंग का बोलो नहीं हमारी अधूरी कहानी। स्टार्टिंग बोलो, स्टार्टिंग ये अंतरा है। स्टार्टिंग बोलो, कौन बोलता है? ट्राई करो। आरुष
तुम्हाला बोलायची आहे. Wait. शांति रूपाली सोचो न जाने कोई कैसी जिंदगानी जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी मन में सताया हाँ हाँ वेरी गुड चलो मेरे साथ ही सब लोग गाओ बिगी बिगी रटे बिगी बिगी बटे बिगी बिगी कैसी लगी है हो सपनों का रंग पलकों में आया पल में खसाया पल में फिर भी ये कैसी कमी है और मैं पूरा बोलती हूँ अभी बोलो अब बोलने का क्योंकि तुमको एंड तक मैं बोलती हूँ तब तुम स्टार्टिंग तो बोल सकते हो मैं एक ही लाइन बोल के खत्म नहीं करने वाली सुनो सुनो अभी तुम लोग बोल सकते हो शोकियों में डूबी ये अदाएं चेहरे से झलकी हुई है जुल्फ की गजे गदे घटाए तुझको जो शान से झलकी हुई है लहराता आंचल है जैसी बादल बाहों में बनी जैसी चांदनी रूप की चांदनी तुझको जो पाया हाँ बोलो बोलो तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ कहना चाहूँगी तो तुमसे क्या कहूँ किसी जवाब में भी वो लफ्ज़ ही नहीं जिनमें तुम क्या तुम्हें बता सकूँ मैं अगर कहूँ साहसी कायनात में नहीं है कहीं तारीफ ये भी तो सच है कुछ भी नहीं देखो अभी मैंने अरे दो शब्द बोलते चल नहीं तुम्हारे साथ तुम किसी को भी ला नहीं सकते हो मेरे साथ कोई नंबर नहीं आता फोटो निकाल तो फोटो चारों लड़कियां आओ उसके बाद मैंने बोला तन्विया आंटी तभी तक गली डांस हुआ है भाई आंटी कभी एनिमल था उसका एनुअल पार्टी होगी अभी एनुअल पार्टी होगी स्टोरी बोलने का है जोक सुनाने का है आरोज जोक्स में अपन एक्सपर्ट है जा रे अरे जा रे अरे जा रे अरे जा रे छोटू छोटू अरे जा रे
अरे तुला मोटिवेट करतोय छोटू हो गया खेल खत्म मैं था चलो चलो हो गया कोई नहीं इसमें खत्म है त्याला बघायला गरज आहे नाही चलो अंताक्षरी आइडिया वो करो ना किसी को मत करो चलो 1 2 3 बैठे बैठे क्या करे अरे बेटे बेटे क्या करे करना है कुछ का शुरू करो अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम चला सुरू करा सुरू करा तर मग तुमच्या आहे ना आमच्या रुमाल किसके ऊपर इनके ऊपर आहे इनके ऊपर आए हां टीचर तुम्ही पण त्यांचे ते सगळे टीचर कोणाचं घर नाही इधर आता बाय कोण वाचा मैंने तुझे देखा हंसते हुए गालों में ख्यालों में हुस्न के हवालों में जितनी तू पास आए उतनी लगे थोड़ी थोड़ी जब भी तू ले अरे झूम झूम माला तुम क्या बोल रही है 2 मिनट के अंदर नहीं बताया मैं 1 2 चलिया तू चलिया देखो आंखों में तेरी अजब सी अदाएं अजब सी अदाएं दिल को बनाने जो पतंग सांसें तेरी वो हवाएं ऐसी रात है जो बहुत खुशनसीब है दूर से दुनिया वो मेरे करीब है 3 मिनट के अंदर सुनने के मैं 1 2 ऐसे करके और ये कहता है ना उसको सपोर्ट करने के लिए सबने गाने मध्य से नहीं स्टार्टिंग से जल्दी याद करने तुम लोग के मेरी मर्जी है क्या कुछ खुद से भी तो बोलो सिंगर है अरे तो सिंगर तुम मेरे को बोलना आएगा जल्दी जल्दी अरे जो बोल रहा है ये साइको अरे थांबा पास जल्दी बोलो
पास सवारी अरे बोला ना राम जी की अरे तुम्हाला काय अलग है मेरी जिंदगी सवार है तो काय करेल मेरी जिंदगी सवार है तुझी कुठे बोलतात 440 वोट छूने से डरे अरे आगे कहाँ से हाँ वो बोल रहा राजा को रानी से प्यार यारा तेरी यारी उम्र सारी साथ है यारा तेरी यारी उम्र सारी साथ है अभी बोलो फोटो में ऐसी बात गाना आए हो फोटो में उनको नहीं आए तो मैं मदद करती हूँ उनको नहीं आए कभी सुने भी नहीं पहली बार सुन रहा जल्दी सारा रे गा मा पा हाँ गाना है सॉन्ग है नहीं वो स्टार्टिंग में सारे जहां से अच्छा छत्री अरे तुम्ही काहीतरी बोलू दे चप्पा चप्पा चल चल ले
चप्पा चप्पा चले बोलो चप्पा चप्पा ल ल दिसेल ना ल ला ला नाही ला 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 ल आज तू गाने भी बोल देना तो मेरे को बोल बोलता सांग तू पण बोल ना लाल दुपट्टे मांगे तेरा दुपट्टा टीचर तुम्ही थांबा ना 2 मिनिटं त्यांना बोलले सबको सब मालूम तुमसे ही दिल होता है तुमसे मेरी शाम आती है तुमसे ही हर घड़ी सांस आती है नहीं ये शादी ठीक है आएंगे तो काय
अरे बोल रहा ना तुम्हें बात है अरे मराठी गाणं आहे. अरे बोल ना अरे बोल इधर को आता है बोल अरे उनको थोड़ा सुना उनको थोड़ा सुना बस बात बोल सारा ठीक है सर जल्दी बोल अरे गरम बोल गरम है देखो पहले भी नहीं हुआ है गवत येते का और कृष्ण सोच के बोल रहे हो गो का गो घेऊ मैं गो दिया क्या गो हो ना घरातला ना उगायला लागा तुम्ही मतलब बड़ा ग अरे स्टार्टिंग आहे की जय हनुमान आता या मत छोड़ो जब कोई मुश्किल पड़ जाए मेरा साथ मेरा वही है कुछ तो परी बोलता है ना नहीं स्टार्टिंग वही है ना वो वासुदेव वासुदेव आणि जागू जिसमें सवारी मारू हंसेगा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा ये को ये महीना पिंजरा सदा सोने का ये सोने का चांदी का कभी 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 हमको आता है बोले क्या हमको आता है इधर से एक और सा गाना बंद बोला कभी कभी मेरे दिल में अभी तक चल पानी मैंने ना हमने तुम्हें देखा हमने तुम्हें देखा आम्हा मागायला सायकल बोलतोय बोला येते का हमारी ट्वाइस कर सकते हैं ना वही हमारी वही स्टार्टिंग हाँ तो बोल भी हमारी अधूरी पहले भी तो वही बोला था आले काय नक्की अरे वही आता मोबाईल वर काय श्रेष्ठ पास जल्दी जल्दी मोबाईल वर शंभू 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 देवा देवा शंभू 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 शंभू
ब्रेड खायला मिळेल ना फक्त. कोल्ड ड्रिंक्स किसने लाया? कोल्ड ड्रिंक्स कोल्ड ड्रिंक्स कौन सा तुम लोगों को? लाइन में हाँ तुझे फोन झाल्या मला इच्छा लागले नाही फोन बरोबर शूटिंग करायला आयफोन कशाने ठेवायचं चिकन खाता है? कोणाला चांगला आहे का माझा जा व्हिडिओ नॉनव्हेज वाल्यांनी या पहिले देवा नॉनव्हेजच झालाय ना
इधर आ आप ले वो चिकन ले वो आहे मी इथेच अजून या का सोबत खायला बसली नाही मी खायला बसली अरे घरी त्याचे पाहुणे आले गाडी पण आहे ना दादाला बोलायला हमारा 10th स्टैंडर्ड न्यू 10th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स को वेलकम करने के लिए एक पार्टी था। अगर आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।